أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا الحمد لله على نعمة الإيمان والحمد لله على نعمة الإسلام والحمد لله على نعمة القرآن والحمد لله على نعمة الأمن في البلاد والأمان والحمد لله على نعمة العلم والعرفان والحمد لله على نعمة مجالس الذكر والإيمان الحمد لله عدد ما خلق والحمد لله ملء ما خلق والحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض والحمد لله عدد ما أحصى كتابه والحمد لله ملء ما أحصى كتابه والحمد لله عدد كل شيء والحمد لله ملء كل شيء وسبحان الله عدد ما خلق وسبحان الله ملء ما خلق وسبحان الله عدد ما في السماوات وما في الأرض وسبحان الله عدد ما أحصى كتابه وسبحان الله ملء ما أحصى كتابه وسبحان الله عدد كل شيء وسبحان الله ملء كل شيء سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين لائق عزة احترام قابل عزة إكرام علي وقار مشاهدين والمشاهدات معزز ومكرم سامعين وسامعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہمارا موضوع سخن ہے حدیث جبریل کے منتخب علمی اور عقلی فوائد اور مسائل دینی بھائیوں اسلامی ماں اور بہنوں گزشتہ درس میں بھی اور اس سے پہلے کئی درس میں اس حدیث کے فوائد ایک گفتگو جاری ہے آج کا ایک بڑا علمی فائدہ یہ ہے کہ اس حدیث سے محدثین نے علماء اکرام نے حدیث کے شرح نے بہت سارے ایمان کے قواعد استنباط کیے انہیں قاعدوں میں سے ایک قاعدہ اس حدیث کے تعلق سے یہ بنایا گیا ہے کہ کل من اخرج العمل عن دائرة الایمان فهو من المرجئة والجہمیہ اس کا مطلب ہے جس کسی نے بھی عمل کو ایمان کی تعریف سے خارج کر دیا ایمان کی صحیح تعریف کے تین ارکان آپ کو بتائے گئے تھے اقرار لسانی یعنی زبانی اقرار اقرار باللسان پھر اس کے بعد تصدیق بالجنان قلبی تصدیق دل میں یقین ہونا چاہیے پختہ جس چیز کے بارے میں بھی آپ ایمان رکھنے جا رہے ہیں تو اس کے تعلق سے قلبی تصدیق اور پختہ یقین ہونا چاہیے یقینی کیفیات سے آپ کا دل معمور ہو اور عملی ثبوت شریعت میں دین اسلام میں جتنے بھی قسم کے فرائض احکام واجبات اور معمورات ہیں ان پر عمل کرنا اور جتنے بھی قسم کی چیزوں سے دین اسلام میں منع کیا گیا ہے اس سے رک جانے کا نام صحیح ایمان ہے اور
और किस तरह से ईमान की तीन अरकान हुए, जुबानी इकरार, कल्बी तस्दीक और अमली सबूत। तो जिस जिन लोगों ने भी ईमान की सही तारीफ से अमल को खारिज कर दिया, उनका ताल्लुक यकीनन मुर्जिया एक गुमराह फिरका है अकीदे के बाब में। इसी तरीके से जहमिया ये भी गुमराह फिरका है। सारे मुर्जिया गुमराह नहीं है, मुर्जिया के 10 गुमराह फिरके थे बड़े बड़े, उसमें से अक्सरियत अहले बिदात की थी। इतकादी बिदात ये गुमराह कुन बिदातें होती हैं। तो बरकैफ जहमिया और मुर्जिया के नजदीक, मुर्जिया के असासी तौर पर अगर हम कहें तो दो फिरके हैं, एक गुमराह बिदाती मुर्जिया और एक अहले सुन्नत जिनमें से अक्सरियत अहनाफ की है। तो जहमिया जो जहम बिन सफवान के मानने वाले हैं, उनके नजदीक ईमान मुतलक मारिफत का नाम है। मुतलक मारिफत तो इबलीस को भी थी, फिरौन को भी थी, अबू जहल, अबू लहब, उकबा बिन अबू मुआइत, उतबा, शैबा, उबई बिन अबू खलफ को भी थी। अल्लाह को मानते थे। उनसे जब पूछा जाता था कि आसमानों को पैदा करने वाला कौन है, जमीनों का खालिक कौन है, सारे कायनात को रिस्क आसान रिस्क देने वाली हस्ती कौन है, तो वो यही कहते थे कि अल्लाह। बारिश बरसाना, औलाद नवाना, औलाद अता करना, वो अल्लाह को मानते थे, अल्लाह की रुबूबियत को मानते थे, लेकिन उसकी उलूहियत में शरीक करते थे लोगों को। अल्लाह के साथ कुछ लोग हमारे माबूद हैं जो हमको अल्लाह ताला के पास सिफारिशी बन के हमारे सिफारिश करवाएंगे, ये उनका अकीदा था। तो जहमिया कहते हैं कि ईमान मुतलक मारिफत का नाम है। तो ईमान के तीन जो अरकान हैं उसमें से मारिफत काफी नहीं है। जुबानी इकरार या दिल में अगर आदमी को किसी मारिफत की वजह से यकीन का पैदा हो जाना, तीनों अरकान जरूरी हैं। अमली सबूत भी चाहिए, कल्बी तस्दीक भी चाहिए, जुबानी इकरार भी चाहिए। मुर्जिया और जहमिया का ये जो अकीदा है गुमराह इन फिरकों का, ये ऐन जिद्दत और कुफर है, क्योंकि इबलीस को भी मारिफत हासिल थी, फिरौन को भी मारिफत हासिल थी, और बल्कि फिरौन को तस्दीक कल्बी भी हासिल थी। वस्तयकनतहा अनफुसुहुम वजहदू बिहा, वस्तयकनतहा अनफुसुहुम ज़ुल्मन व उलुवा, उनके दिल के अंदर यकीनी कैफियत मौजूद थी। मूसा अलैहिस्सलाम के बार बार मौजूदे दिखाने से यकीन तो आ गया था कि अल्लाह के नबी जरूर हैं, इसलिए अल्लाह उनकी जरूर सुनता है। और मूसा अलैहिस्सलाम से जब भी कोई आसमानी भला आती, मुसीबत आती, तूफान आता, सैलाब आता, टिड्डी दल का हमला उन पर होता, मेंढकों का हमला की आफत जब उन पर आए, जूं और खटमल की बला उन पर नाजिल हुई, तो मुख्तलिफ किस्म के तिस आयात बयीनात, लक़द अरसलना अलैहिम तूफान, लक़द अरसलना अलैहिम तूफान वल जराद वल कुम्मल वल दफादिअ, तो ये सब बलाएं जब आती हैं तो मूसा अलैहि सलाम से कहते थे कि उदउ लना रब्बक बिमा अहद अंदक, आप अल्लाह से दुआ कीजिए ये बला टल जाए तो हम आप पर ईमान लाएंगे, बला टल जाती तो फिर इनकार इनकारी हो जाते थे। अशाया के नजदीक ईमान सिर्फ तस्दीक कल्बी का नाम, जुबानी इकरार और अमली सबूत की चंदा जरूरत नहीं उनके पास। फुकहाए मुर्जिया के नजदीक ईमान फकत तस्दीक कल्बी और इकरार जुबानी इकरार का नाम, अमल की कोई तासीर और अमल की कोई जरूरत नहीं है। मुर्जिया जो अहले बिदात हैं उसमें से एक गिरोह है, मैंने बताया 10 फिरकों में से एक गुमराह फिरका है, करामिया नाम है उनका। उनके नजदीक ईमान सिर्फ जुबानी इकरार का नाम, कल्बी तस्दीक और अमली सबूत की उनके पास भी कोई जरूरत नहीं है, उसकी कोई तासीर भी नहीं मानते हो।
तो मालूम ये हुआ कि जिस किसी ने भी ईमान की सही तारीफ से अमल को खारिज किया वो अकीदे के बाद में एक बुरा इंसान। अमल के बगैर ईमान सिर्फ इकरार या मारिफत, अगर कोई जुबानी इकरार करता है या जैसे जुबानी इकरार की मिसाल आपके सामने बहुत मशहूर है, हजरत अबू तालिब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब, उन्होंने यहां तक कहा था कि वलकद अलिमतु बिअन्न दीन मुहम्मदिन मिन खैरि अदियान अलबरियति कुल्लिहा, मुझे अच्छी तरह से यकीन है, इल्म यकीन के माने, मुझे अच्छी तरह से यकीन है, जुबान से वो इकरार कर रहे हैं इस बात का कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन पूरी कायनात का सबसे बेहतरीन दीन है। जुबान से इकरार करने का मतलब यह है कि उनके दिल में यकीन था, जुबान मौजूद था लेकिन उन्होंने कलिमा नहीं पढ़ा। कलिमा यकीन होना, मारिफत का होना काफी नहीं। हमको अल्लाह ताला के बारे में उसके अजमा इस बात के मारे मालूम हो जाए लेकिन उसके तकाजों के मुताबिक हम अमल ना करें तो ये मारिफत में काम नहीं देगी। साल के तौर पर हमको अल्लाह ताला का एक नाम है अल अलीम, अल खबीर, अल समीअ, अल बसीर, ये बड़े खूबसूरत नाम है। लगभग हमारे हर चीज के बारे में इल्म है, जो कुछ भी हम दिन के उजाले में या रात के तारीकी में, तन्हाई में, खलवत में, जलवत में, बाजारों में, सहराओं में, तन्हाइयों में, जो कुछ भी हम अमल कर रहे हैं चाहे वो अच्छा हो या बुरा, हमारे अल्लाह अलीम को, अल खबीर को, अल समी को, अल बसीर को उसका इल्म है, वो देख भी रहा है, सुन भी रहा है हमारी हर गुफ्तगू, चाहे वो राजदाराना तरीके से हो या किसी भी अंदाज की हो तो उसको अल्लाह ताला सुन भी रहा है। और हम जिस जगह में हैं, जहां भी हैं, हमारी पोजीशन उससे मख्फी नहीं है। तो मालूम यह हुआ कि इन तमाम अस्मा के बारे में इल्म रखना, उनकी मानी को जान लेना काफी नहीं है। उनके तकाजों के मुताबिक अगर हम अमल कर रहे हैं और इन अस्मा की मानी उसके तकाजे हम पर वाजे हो जाने के बाद हम गुनाहों से अपने आप को बचा रहे हैं, गुनाहों से अपने आप को बचा रहे हैं तो हमारा ईमान का लेवल बढ़ेगा। नेकियों के मैदान में सबकत करने वाले बन रहे हैं तो हमारा ईमान का लेवल बढ़ेगा, क्योंकि नजात के लिए जिस ईमान की जरूरत है आज के दस में इंशाल्लाह उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। तो मालूम यह हुआ कि ईमान की सही तारीफ में उसके तीन अरकान हैं, जुबानी इकरार, कल्बी सबूत, अमली कल्बी तस्दीक और अमली सबूत। एक और दूसरा कायदा साबित किया है कि ईमान, इस्लाम, एहसान, दीन, ये जो चार अल्फाज बार बार हमारे कानून से टकराते हैं, हमारे हम सुनते आते हैं, आए हैं, तो ये सब हम माना अल्फाज है। अगरचे लुगत और डिक्शनरी में हर एक का माना अलग अलग है लेकिन उखरवी नजात के एतबार से उसमें कोई फर्क नहीं। और ये सब के सब अगर ईमान, इस्लाम, एहसान में जिस कदर हम आगे बढ़ेंगे नेकी के कामों में तो इनमें कमी बेशी का तस्वीर मौजूद है, मुमकिन भी है। गुनाह के कामों से ईमान घटता है, नेकी और इताअत के कामों से ईमान
बढ़ता है और अमल जब अच्छे ज्यादा होंगे तो ईमान का लेवल और मैयार बढ़ेगा। नाफरमानी और गुनाहों के कामों नाफरमानी और गुनाहों वाले अमल जब बढ़ेंगे तो ईमान का लेवल और उसका मैयार घटेगा। मालूम ये हुआ कि ईमान कोई जामिद या साकिन या बसीत चीज नहीं है, एक ही लेवल पर वो कायम रहेगा, बल्कि उसमें इन्हिताब भी होता है तो तरक्की भी होती है, उसमें इजाफा होता है तो कमी भी आती है। जिस तरह ईमान इस्लाम और एहसान में ज्यादती को कबूल करने की इस्तेदाद मौजूद है, काबिलियत मौजूद है, सलाहियत मौजूद है, तो इसी तरह कमी और नस को भी कबूल करने की इस्तेदाद काबिलियत और सलाहियत मौजूद रहती है। और जब ये उसूल अपनी जगह मुसलमा है कि जो चीज घट सकती है तो वो बढ़ भी सकती है, तो इस सिलसिले में हमारा एक दर्स ईमान की ज्यादती और कमी बेशी के तालुक से काफी दर्स हो चुके हैं, तो उसमें बारह किस्म के दलाइल सिर्फ कुरान मजीद से हमने पेश करने की कोशिश की थी, अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाए। एक तीसरा कायदा ईमान के कवायद में से ईमान के इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने 95 कवायद बयान किए हैं, मजमू अल फतावा उनकी बड़ी मशहूर किताब है, और फिर उसी किताब में ईमान के कवायद के कुछ मुलहकात भी बयान किए हैं। वो 25 कवायद मैंने इस तारुक से काफी दस पहले दवा सेंटर में दिया है, लेकिन उनकी रिकॉर्डिंग नहीं हुई बदकिस्मती से, अल्लाह हमें उसके मानने से पहले तौफीक अता फरमाए। तीसरा कायदा यह है ईमान के कवायद में से अल मुतकर्रर عند اهل السنه والجماعه جنس الاعمال ركن في الايمان لا احدها الا بدليل والمخالفه في جنس العمل تزيل الايمان كليا واحاد العمل تنقص الايمان اهل السنه والجماعه يعني اصحاب الحديث کے نزدیک جس عمل کو وہ رکن ایمان بتاتے ہیں ایمان کا رکن بتاتے ہیں वो जिनसे अमल है, क्या मतलब? शरीयत की जुमला अवामिर और अहकाम और तमाम नवाही और जवाजिर हैं, जितने फराइज वाजिबात अहकाम अवामिर अल्लाह ताला ने हमें दीन में दिए हैं कुरान और हदीस में, और जितनी किस्म की चीजों से अल्लाह ने हमें मना किया है, मिसाल के तौर पर अल्लाह के अहकाम और अवामिर में से अल्लाह की ज़ात पर ईमान लाना, उसके फरिश्तों पर ईमान लाना, ईमान के 6 अरकान, इस्लाम के 5 अरकान, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, सदका ज़कात नेकी और खैर के सारे काम। तो जितनी किस्म की चीज़ों से अल्लाह ने मना किया है हराम चीज़ों से, तो वो सारी चीज़ें उनसे रुकना, मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने सूदी लेन देन से मना किया है, रिश्वत सितानी से मना किया है, रिश्वत के लेन देन से भी मना किया है, लेना भी और देना भी, सूदी कारोबार करना भी और सूदी लेन देन का सूदी कर्जे का मामला करना भी मना है। तो हर किस्म के हराम कामों से अपने आप को बचाए रखना, जितने किस्म के मुहर्रमात हैं, एक तो एक अल्लाह के अहकाम हैं, दूसरे तो सारी चीजों पर अमल अगर आदमी छोड़ दे तो कुल्ली तौर पर उसका ईमान खत्म हो जाता है। कलमा पढ़ने के बाद एक शख्स नमाज नहीं पढ़ रहा है, ज़कात नहीं दे रहा है, साहिब निसाब भी है, ज़कात नहीं दे रहा है, साहिब इस्तेताअत है, हज नहीं कर रहा है, उम्रे पे नहीं जा रहा है, और रमजान का महीना आ रहा है, रोजे चले, उसके पास कोई शरई उज़्र नहीं है, बीमार नहीं है, मुसाफिर भी नहीं है, मुकीम है, सेहतमंद है, रोजा रख सकता है लेकिन रोजा नहीं रख रहा है, तो तमाम आमाल को तर्क करना और जितनी हराम चीजें हैं, सूदी कारोबार वो कर रहा है, रिश्वत वो ले रहा है, झूठ वो बोल रहा है, धोखा वो दे रहा है, मकर व फरेब हर किस्म के हराम काम वो कर रहा है और अल्लाह के किसी हुक्म को मानता नहीं,
तो सारे अमाल को तदीन से अमल इसको कहते हैं, तो सारे अमाल को तर्क कर देना, जो काम करने के हैं उनको छोड़ देना, जो काम छोड़ने के हैं उनको करना, तो इससे ईमान कुल्ली तौर पर खत्म हो जाता है। अच्छा, एक आदमी ने इस्लाम लाने के बाद सुस्ती की वजह से कारोबार में इतना मसरूफ है कि अगले साल वक्त निकालूंगा हज के लिए, वक्त नहीं निकाल पा रहा है, उम्रे के लिए जाऊंगा, पैसा है, सेहत है, जवानी है, ताकत है, कुवत है, सब कुछ है, न सिर्फ वो बल्कि वो पूरे खानदान को हज करवा सकता है, लेकिन इसके बावजूद हज करने सुस्ती की वजह से नहीं कर रहा, ताखिर पे ताखिर कर रहा है, तो उससे ईमान कुल्ली तौर पर उसका ईमान खत्म नहीं होता, लेकिन ईमान में कमी जरूर आती है, नक्स जरूर पैदा होता है, माल है, जकात देने में ताखिर कर रहा है, जकात देता है लेकिन ताखिर से, ताखिर का गुना उसको होगा, और सदका और खैरात बुखल की वजह से नहीं कर रहा है, उसकी वजह से उसको सदका और खैरात ना करने का गुना होगा, उसके रिश्तेदार गरीब हैं, उनकी मदद नहीं कर रहा है तो उसका गुनाह उसको होगा, ईमान में से कमी आएगी, लेकिन ईमान खुली तौर पर उससे खत्म नहीं होगा। इसे एक अमल की वजह से जिनसे अमल में मुखालफत से ईमान खुली तौर पर खत्म हो जाता है, किसी एक मखसूस अमल में मुखालफत से ईमान का खुली तौर पर खात्मा नहीं होता, बल्कि उस अमल में कोता ही के बकदर ईमान में नस और कमी वाकई होती है, तो ये उसूल याद रखने की जरूरत है। ईमान के कवायद बड़े अहम हैं, नहायत अहम हैं, इनको समझना और सलफ के अकीदे के मुताबिक हमारा अकीदा उनका बनाना ये इंतहाई बुनियादी जरूरत है मुसलमान की। खवारिज और मुतजिला का अकीदा इसके बिल्कुल बरखिलाफ और बरक्स है, उनके नजदीक एक मखसूस अमल में भी शरई मुखालफत से ईमान का कुल्ली तौर पर खात्मा हो जाता है। एक ही अमल क्यों ना हो, कबीरा गुनाह उसने किया, इस्लाम से वो खारिज होता है, तौबा किए मगर मर गया तो हमेशा हमेशा जहन्नम में जाएगा। लेकिन अहले सुन्नत व जमात या अहले अस्हाब व हदीस के नजदीक अच्छा जो किसी कबीरा गुनाह का मुर्तकिब है तो तौबा किए बगैर भी अगर वो मर जाता है तो हमेशा जहन्नम में नहीं जाएगा, वो अल्लाह की मशीयत में रहेगा, अल्लाह चाहेगा तो 99 गुनाहों का दफ्तर लेके आने वाले को भी सिर्फ खालिस तौहीद उसके पास आए तो माफ करके जन्नत में भेज सकता है, अल्लाह की मशीयत में, और अगर अल्लाह पकड़ना चाहे तो उसी एक गुनाह के बदले उसको जहन्नम की सजा देने के बाद आखिरकार उसको जन्नत में दाखिला मिलेगा। लेकिन मुतज़िला का अकीदा, ख़वारिज का अकीदा यह है कि ऐसा शख्स से ईमान कुल्ली तौर पर उसका खात्मा हो जाता है, वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। मुतज़िला कहते हैं कि वो कुफर में दाखिल तो नहीं होता, कुफर और ईमान के दरमियान एक मंजिल है, उसमें वो बाकी रहता है, लेकिन ख़वारिज कहते हैं नहीं, वो उसने कबीरा गुनाह किया तो ईमान और इस्लाम से हाथ धो दिया और इस्लाम से खारिज हो जाता है। तो मेरे भाइयों, ईमान के कवायद को जानना नहायत अहम चीज है, इन कवायद से गफलत की वजह से लोग गुमराह हो जाते हैं। हदीस जिब्रील के कवायद में से एक कायदा ये भी है, अल मुतकर्रर इंद अहले सुन्नत वल जमाअ, जब भी हम अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं तो ये हरी पगड़ी वाले नहीं, अच्छी तरह आपके जहन में ये बात रहनी चाहिए कि अपने आप को ये अहले सुन्नत कहते हैं, तो अहले सुन्नत हुआ है जो सहाबा और ताबीन अल्लाह के नबी के छोड़े हुए मनहज पर चलने वाले लोग, खालिस कुरान और हदीस पर फॉलो करने वाले लोग, कुरान और हदीस की इत्तेबा करने वाले लोग, तो उनके नजदीक ईमान के दो कमाल, अल ईमान लहू कमालान वाजिब व मुस्तहब, अल ईमान फा अम्मा अमाल अल ईमान अल वाजिब फला यकमुल इल्ला इदा अदा जमीअ अल मामूरात फ़िअलन व तरक जमीअ अल मनहियात तरकन
وهذا المقدار كاف في دخول الجنه ابتداء. इसका मतलब यह है कि ईमान के दो कमालात, एक वाजिब और मुस्तहब। फअम्मा अमालुल ईमान वाजिब, जो ईमान वाजिबी तौर पर मतलूब है तो वो ये है कि तमाम जितने किस्म के मामूरात हैं, अल्लाह के अहकाम हैं, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, ज़कात दो, हज करो, सिला रहमी करो, बीवी के हकूक अदा करो, बच्चों के हकूक अदा करो, माँ बाप के हकूक अदा करो, पड़ोसियों के हकूक अदा करो, जितने किस्म के भी अहकाम अल्लाह ताला ने कुरान और हदीस के शक्ल में हमें दिए हैं जो करने के काम है, और जितने किस्म के मनहियात हैं जिनसे रुकने का हमें हुक्म दिया गया है, शराब मत पियो, गुर्दा मत खाओ, सुअर का गोश्त मत खाओ, मुंशियात के इस्तेमाल मत करो, चाहे वो गोलियों के शक्ल में हो, टैबलेट के शक्ल में हो, इंजेक्शन के शक्ल में हो, किसी भी किस्म के शक्ल में, जितने किस्म की हराम चीजें हैं उनसे रुकने का नाम यह है ईमान का वाजिबी कमाल। जो मुस्तहब है, अच्छा वाजिब आपने अल्लाह के तमाम जो करने के काम अल्लाह ने हुक्म दिए वो कर लिए, जिन चीजों से रुकने का अल्लाह ने हुक्म दिया, अल्लाह का उसके रसूल ने हुक्म दिया उससे आप रुक गए, हराम चीजों से रुक गए, और जिन चीजों को करने का हुक्म दिया वो आप अदा करते जा रहे हैं, तो ये जन्नत में दाखिल होने के लिए, इब्तिदा जन्नत में दाखिल होने के लिए काफी है। ईमान का जो कमाल मुस्तहब है वो तमाम नेक काम, वाजिबात और फराइज को अदा करना और मनहियत हराम चीजों से रुकना, तमाम हराम चीजों से रुकने के साथ फिर मंदूबा मुस्तहब और मसनून चीजों पर भी अमल करना। आपने फर्ज 17 रकात फर्ज दिन भर के अदा कर लिए, 2 रकातें फर्ज की फजर की, 4 रकातें जोहर की, 4 रकातें असर की, 3 रकातें मगरिब की, और 4 रकातें इशा की नमाज आपने अदा कर ली, तो इसके बाद जो इन नमाजों से पहले और नमाजों के बाद की जो सुन्नतें हैं ये जन्नत में आपके मकाम को बुलंद करने के लिए। इसी तरीके से नवाफिल हैं जन्नत में आपके दर्जात को बुलंद करने के लिए। तो फअम्मल कमाल अल मुस्तहब फला यकमुल इल्ला इदा अदा जमी अल मामूरात फिअलन व तरक जमी अल मनहियात तरकन मा फिअल अल मंदुबात व तरक अल मकरूहात व अल मुहर्रमात व हादा यहताजुहु अल मुस्लिम लिबुलूग अल मनाज़िल उला मिन अल जन्नत व हादी मिन अमाल अल मुक़र्रबीन व अल अबरार व सबकीन बिल खैरात। कुरान मजीद में अहले ईमान की 3 किस्में बयान की गई, एक है मुकर्रबीन और अबरार और इसी तरीके से सादिकीन बिल खैरात, और उनको सादिकीन बिल खैरात के अलावा जो नेक लोग हैं उनकी तकसीम रिकाउ सूरत में अज़्ज़ालिमीन अलियनफुसिहिम, अहले अपने आप पर जुल्म करने वाले, और मुक्तसिब और सादिकीन बिल खैरात, इस तरह की भी तकसीम की गई है। तो जितने नेक काम करने वाले लोग हैं कुरान में जिनका भी जितने भी मजमुओं का जिक्र किया गया है, तो सादिकीन बिल खैरात और मुकर्रबीन ये दर्जात में जन्नत में ऊंचे मनाजिल पर रहेंगे। आम जो गुनहगार मुसलमान हैं उनका मुकाम उनसे भी कम रहेगा, जो हराम कामों का इर्तिकाब करते थे, नवाफिल और सुन्नतों का एहतमाम कम करते थे, जाहिर बात है अबरार और मुकर्रबीन के या सालिकीन बिल खैरात के दर्जा को तो नहीं पहुंच सकते, तो उलाइका अल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा वस्सालिहीन। अंबिया का मकाम सबसे ऊंचा, नबियों और रसूलों के बाद सिद्दीकीन और शुहदा का मकाम, उसके बाद नेक लोगों का मकाम। नेक लोगों में भी जितने अल्लाह से करीब करने वाले अमाल, नफिल काम ज्यादा करेंगे, सुन्नतों पर अमल ज्यादा करेंगे, तो जाहिर बात है वो जन्नतों में ऊंचे से ऊंचा मकाम उनको मिलेगा। तो इमाम मुस्लिम की जो सही मुस्लिम है, इमाम कुर्तुबी बड़े मशहूर
मुफस्सिर गुजरे हैं उन्होंने सही मुस्लिम को इख्तिसार किया है, उसमें मुख्तसर सही मुस्लिम में उनकी एक बाब कायम किया है, मन आमिल बिमा औजब अल्लाह अलैह व तरक मा हर्रम अल्लाह अलैह दखल अल जन्नत, जिसने अल्लाह के वाजिबात और फराइज पर अमल किया, अल्लाह के मुहर्रमात को तर्क किया, तो वो इब्तिदान जन्नत में दाखिल होगा। जन्नत में इब्तिदान दाखिल होने के लिए सुन्नतें नवाफिल की जरूरत नहीं है, जरूरी नहीं है उसके लिए। जन्नत में बुलंद दर्जा पाने के लिए जरूरी है। हमें हर आदमी की कोशिश यही होती है दुनिया में, आप दुनियावी एतबार से देखें, अगर किसी जगह मजलिस लगी हुई हो, बादशाह की मजलिस हो, वहाँ उजरा होते हैं, मुकर्रबीन होते हैं, फिर उसके बाद दर्जा बदर्जा लोगों की सेटिंग होती है कि फला और हर एक के नाम के कुर्सी पे उसका नाम लिखा हुआ हो, तो जहाँ हमारा हमारे वैल्यूएशन के हिसाब से, हमारे मर्तबे के हिसाब से जहाँ हमारी कुर्सी लगी है वहीं बैठना पड़ेगा हमें। तो आखिरत में भी यही मामला है, तो आखिरत में हमारे अमाल के हिसाब से हमें अल्लाह ताला हमें मकामात अता करेंगे जन्नत में। तो उसकी दलील क्या है? दलील के तौर पर इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक हदीस कोट की है जो सही बुखारी में भी है, सही मुस्लिम में भी है, और बहुत सारी हदीस की किताबों में है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं, वो कहते हैं कि अन्न अअराबियन जाअ इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम وقال يا رسول الله دلني على عمل اذا عملته دخلت الجنه। एक बद्दू, एक देहाती खाना बदोश नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक्दस में हाजिर होकर उसने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, आप मेरी एक किसी ऐसे अमल की जानिब रहनुमाई कीजिए कि अगर मैं अमल कर लूं तो जन्नत में दाखिल हो जाऊं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, قَالَ تَعْبُدُ اللَّهَ لَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا, तुम सबसे पहले जो आपने हुक्म दिया अल्लाह की इबादत करो, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक मत ठहराओ, वह तुकीम सलात अल मक्तूबा, फर्ज नमाजों को अदा करो, वह तुअदी ज़कात अल मफ़रूज़ा, पैसे अगर तुम्हारे पास हैं, साहिब निसाब हो, जानवर हैं, मवेशी हैं, जमीन जायदाद है, तो उसकी ज़कात, फर्ज ज़कात अदा करो, वो तशुम रमजान, रमजान के महीने के मुकम्मल रोजे रखो। قال والذي نفسي بيدي, मुमकिन है उस वक्त अभी हज फर्ज ना हुआ हो इसलिए आपने इस हदीस में हज का तज़किरा नहीं किया। قال والذي نفسي بيدي لا ازيد على هذا شيئا ابدا ولا انقص منه ولما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا। पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे जिन चीजों का हुक्म दिया, पहले तौहीद का, तौहीद पर कायम रहकर शिर्क से बचते हुए अपनी जिंदगी गुजारो, सिर्फ खालिस एक अल्लाह की इबादत करो, नमाज को कायम, फर्ज नमाज कायम करो, फर्ज जकात अदा करो, रमजान के महीने की रोजे रखो। तो उस शख्स ने कहा, उस जात की कसम है जिसके हाथ में मेरी जान है, यानी अल्लाह की कसम खा के वो कहने लगा, मैं इससे ज्यादा कोई अमल नहीं करूंगा और इससे भी कम कोई काम, इसमें किसी किस्म की कमी भी नहीं करूंगा, आपने जो हुक्म दिया है उसको मैं बराबर अंजाम दूंगा। और जब वो वापस अल्लाह के नबी से दीन सीखकर वापस जाने लगा, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको इस बात की खुशी हो, मनसा हो यंदुर इला रजुलिन मिन अहलिल जन्ना फलयंदुर इला हादा, मनसा हो यंदुर इला रजुलिन मिन अहलिल जन्ना फलयंदुर इला हादा, जिसको इस बात से खुशी हो कि वो इसी दुनिया में रहते हुए किसी जन्नती को देखना चाहता है, उसकी ख्वाहिश है, उसकी तमन्ना है कि दुनिया ही में किसी जन्नती इंसान को देख ले, तो वो इस देहाती को देख ले, इस बद्दू आदमी को देख ले, क्योंकि ये जन्नती है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस शख्स ने कहा कि मैं इसमें कोई कमी भी नहीं करूंगा और उसमें कुछ अपनी तरफ से इजाफा भी नहीं करूंगा, यानी मैं किसी बिदात का इजाद, बिदातों का इजाद नहीं करूंगा,
या नवाफिल का एहतमाम नहीं करूंगा, जो आपने कहा है उसी पर मैं अमल करूंगा। तो इसमें सिर्फ फराइज का जिक्र है, अरकान इस्लाम में से चार का जिक्र है, हज का जिक्र नहीं। तो बहरकैफ मालूम यह हुआ कि इब्तिदा जन्नत में जाने के लिए फराइज पर अमल, जवाजिर और नवाही से रुक जाना ये काफी है। जन्नत में बुलंद मकाम पाने के लिए सुन्नतों का एहतमाम, नवाफिल का एहतमाम और छोटी से छोटी बुराई से रुकने का एहतमाम। जब भी कोई बुराई हमसे हो जाए, कोई गुनाह सरजद हो जाए, तो फौरी तौर पर खालिस दिल से अल्लाह की जात पर ईमान और यकीन रखते हुए उसको राजी करने की नीयत से तौबा कर लेना। तो मालूम यह हुआ कि ईमान के कवायद बड़े अहम हैं मेरे भाइयों। हदीस जिब्रील में छह उसूल ईमान का जिक्र किया गया है, जिनको अरकान ईमान भी कहा जाता है, उसूल ईमान भी कहा जाता है। छह अरकान का जिक्र आपने जिब्रील अमीन के एक सवाल पर कि अखबिर ने मल ईमान रिवायत में कि मल ईमान, ईमान की हकीकत के बारे में मुझे बताइए, तो आपने कहा तुम मेरा बिल्लाह ही व मलाइकती ही व कुतुबी ही व रुसुली واليوم الاخر وتؤمن بالقدر خيره وشره। तो ईमान के छह उसूल या छह अरकान बयान किए गए हैं, तो उसमें से सबसे सब अरकान के बारे में दलील क्या है अगर कोई आपसे पूछे, तो सूरह बकरा के आयत नंबर 177 जिसकी शरह हमने ईमान की शाखों के नाम से जरदस्त से बुखारी के दुरुस्त में गुजर चुका है, इस आयत की हमने शरह की थी, जिसको आयतुल बिर कहा जाता है। लैसल बिरा तुवल्लु वुजूहकुम क़िबला अल-मशरिक़ वल-मग़रिब वलकिन्नल बिरा मन आमना बिल्लाह, ईमान बिल्लाह का जिक्र है, वल यौमिल आखिर आखिरत का जिक्र है। तो ईमान के अरकान में से दो रुकन है, वल मलाइका तीन रुकन हो गए, वल किताब और वल नबियीन नबियों का जिक्र है। इस आयत में ईमान बिल कदा और कदर का जिक्र नहीं, तो वो दो दूसरी आयत में उसका तस्करा किया गया है। इसी तरीके से दलायल बहुत हैं। तकदीर का जिक्र सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 38 में, वकान अमरुल्लाहि कदरन मक़दूरा, सूरह कमर की आयत नंबर 49 में भी है, इन्ना कुल्ल शैइन खलक़नाहु बिकदर। तो ये दलायल हैं अरकान इस्लाम ईमान के बारे में, अरकाने ईमान के ये दलाल हैं कुरान मजीद में। सूरह निसा की आयत नंबर 136 में भी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाही व रसूलिही वल किताबिल्लज़ी नज़्ज़ला अला रसूलिही वल किताबिल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल व मन यकफुर बिल्लाह व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर, यहां भी तकदीर का जिक्र नहीं। तो पांच अरकान ईमान का जिक्र है, तो छठे ईमान के रुकन का जिक्र सूरह अहज़ाब में और सूरह कमर वगैरह में भी आया है। उलमाए इस्लाम का इस बात पर इजमा और इत्तेफाक है कि किसी भी इस इंसान का ईमान और इस्लाम उस वक्त तक सही या दुरुस्त नहीं होता जब तक कि वो ईमान के छह अरकान पर और इस्लाम के छह इस्लाम के पांच अरकान पर उसका ईमान सही ना हो, उसका यकीन सही ना हो। सही मानों में अगर वो ईमान लाता है तो उसका ईमान मकबूल है। तो अंतुमिन बिल्ला, ईमान का पहला रुकन अल्लाह पर ईमान के लिए कितनी चीजों पर रहती है, कितनी चीजें अहम और बुनियादी किरदार अदा करती हैं, कितनी चीजें, तो कौन से उमूर हैं जिन पर पुख्ता शोरी हमें यकीन होना चाहिए, तो वो छह उमूर हैं। छह उमूर में अल्लाह को एकता जानना, एकाना जानना, एक मानना, उस पर कामिल यकीन रखना, पुख्ता यकीन ईमान रखना, इनमें कहीं भी खलल आ जाए इन छह उमूर में तो आदमी की तौहीद बिगड़ जाती है, उसमें फसाद आ जाता है, वो शिर्क में मुब्तला हो जाता है। अगर तौबा किए बगैर उसका खातिमा हो जाए उसकी मगफिरत नहीं होती। तौहीद में अगर खलल आ गया, ईमान में अगर खलल आ जाए और
वो शिर्क की मिलावट अगर पैदा होता है, यानी ईमान में शिर्क की मिलावट हो जाए, तो उसी पर आदमी का खात्मा हो जाए, वो तौबा किए बगैर मर जाए तो हमेशा जहन्नमी होगा। इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरक बिही ना, तो उसी अल्लाह ताला उसे माफ नहीं करेंगे। वो छह उमूर क्या है? पहली चीज, अल्लाह की ज़ात गिरामी अपने वजूद में अज़ली, अबदी और मुनफरिद, ये पहली बुनियादी चीज। अल्लाह की ज़ात गिरामी अपने वजूद में, अल्लाह का वजूद अज़ली है, अबदी है, सरमदी है और अपने वजूद में भी मुनफरिद है। उसके वजूद और उसकी हयात और उसकी जिंदगी की जैसी किसी की जिंदगी नहीं है, उसकी मैं आज वजाहत करूंगा। दूसरी चीज, अल्लाह ताला की इंशाल्लाह वक्त अगर वक्त ने इजाजत दी, अल्लाह ताला की ज़ाते गिरामी अपनी वहदानियत में भी मुनफरिद और एकता है। वो एकता है तो उसकी एकता ही भी मुनफरिद, वो अपनी तौहीद में भी मुनफरिद है, वहदानियत में भी मुनफरिद है। अल्लाह ताला की ज़ाते गिरामी अपनी रुबूबियत में भी मुनफरिद और एकता है। अल्लाह ताला की ज़ाते गिरामी अपनी उलूहियत में भी मुनफरिद और एकता है। चौथी चीज, पांचवी चीज, तौहीद के कुछ उलमा ने तीन किस्मों के बजाय चार किस्में बयान की हैं, और कुछ उलमा ने पांच किस्में भी बयान की हैं, और कुछ उलमा ने सिर्फ दो किस्में बयान की हैं। तो बरकैफ, तो उनके नजदीक अल्लाह ताला की ज़ाते गिरामी अपने हाकिमियत में भी मुनफरिद और एकता है। उस जैसा कोई हाकिम नहीं है, बल्कि हाकिम मतलब सबसे हाकिम आला, वही ज़ाते गिरामी। और अल्लाह ताला की ज़ाते गिरामी अपने अस्मा और सिफात में भी मुनफरिद और एकता है। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। तो पहली चीज पे आज मैं रोशनी डालने की कोशिश करता हूँ, बाकी चीजों पे तो लोग आमतौर से तौहीद अस्मा और सिफात, तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत को सुन चुके हैं, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ाते गिरामी अपने वजूद में भी मुनफरिद है, उसके जैसा वजूद किसी का नहीं है। कुरान मजीद की सबसे अजीम तरीन आयत, एक तो है अजीम तरीन सूरत सूरह फातिहा है, अजीम तरीन आयत 255 सूरह बकरा की आयत नंबर आयतुल कुर्सी है। तो उसमें आप देखें, उस आयत का आगाज ही अल्लाह ताला ने अपने वजूद से किया है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, अल्लाह ताला की हस्ती वो है जिसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है, वो जिंदा जावीद हस्ती है, उसका वजूद मुनफरिद है, वो हमेशा से जिंदा है, हमेशा जिंदा रहेगा, उसको कभी जवाल, फना और हलाकत या मौत नहीं आएगी। वल हय्युल कय्यूम। और इसी तरीके से सूरह आल इमरान में भी अल्लाह ला इलाहा, उसका आगाज ही अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। सूरह ताहा में भी वानतिल वुजूह लिल हय्युल कय्यूम वक़द खाबा मन हमला ज़ुल्मा। तो अल्लाह ताला की जो वजूद है वो इंतहाई, कुरान मजीद में बहुत आयतें हैं। अल हय का मतलब क्या होता है? जिंदा जावीद हस्ती, वो जिंदा जावीद है इस शान से कि उसके जिंदा जावीद हस्ती होने की बहुत सी खसूसियात हैं, देखना, सुनना, बोलना, समझना, फैसला करना, महसूस करना, जवाब देना, तकलीफ करना, अपनी मिल्कियत की चीजों में कामिल तसर्रुफ करना, सब शामिल हैं उसके जिंदा जावीद होने में। अल्लाह ताला इन तमाम मानों में जिंदा जावीद, और अल्लाह की हर सिफत गैर महदूद और लामतनाही है। उसको कामिल तरीके से समझना, सही तस्वर, कामिल तस्वर हमारे जहन में लाना मुमकिन भी नहीं। अल्लाह की सिर्फ एक सिफत को भी अगर हम पूरी जिंदगी खपाने, समझने के लिए, अपने तस्वर में बिठाने के लिए मुमकिन नहीं है, क्योंकि कुल यौमिन हुवा फी शान, हर लम्हा, हर दिन, हर घंटा, हर घड़ी अल्लाह ताला कोई न कोई नया तख्लीकी कारनामा अंजाम देते रहते हैं। तो इस तरीके से एक नई उसकी तख्लीकी सिफत में इजाफा होते रहता है। दूसरी
पहलू से अगर आप देखें तो इस शान से भी उसने जावेद है कि अल्लाह ताला की जिंदगी किसी के अता करदा और आरजी जिंदगी नहीं, उसको जिंदगी किसी और जगह से किसी और हस्ती से नहीं मिली, उसकी अपनी जाती जिंदगी है, उसकी जिंदगी अजल से है आरजी नहीं, अजल से है अबदुल आबिदीन जिंदा रहेगा वो हमेशा हमेशा। तीसरे पहलू से अगर आप गौर करें इस्लाम में, वो जिंदे जावेद है इस शान से कि तमाम मखलूक की हयात की जिंदगी उसी के सबब से है और तमाम मखलूक की जिंदगी उसी के सहारे की जरूरत, उनको जिंदगी पाने के लिए अल्लाह के सहारे के बगैर वो जिंदा नहीं रह सकते। हम जिंदा हैं, अल्लाह ने हमारी जिंदगी के कुछ अस्बाब जमीन पर रखे हैं तो जिंदा है। पानी वाफर मिकदार में चंद दिनों के लिए पानी से महरूम हो जाए, खाने से महरूम हो जाए, चंद मिनटों के लिए ऑक्सीजन से महरूम हो जाए तो इस कमरे से हम जिंदा नहीं, बाहर नहीं निकल सकते, इस क्लासरूम से हम बाहर नहीं निकल सकते। चौथे इस पहलू से भी वो जिंदे जावेद हस्ती है कि मखलूकात की नाकिस जिंदगी के बरखिलाफ उसकी जिंदगी किसी नींद गफलत ऊंग हर किस्म के नक्स ऐब कमी कमी कोताही कमजोरी जज्बात से मकलूबियत बेहोशी वगैरह से पाक जिंदगी, हर किस्म की कमजोरी से पाक, हर किस्म के ऐब से वो पाक जिंदगी उसकी। अल हय्युल कय्यूम, कय्यूम ये मुबारक का सिगा है, क़याम से निकला है, क़याम के माने खड़े होने के, खड़े होने वाला, कय्यूम के माने बहुत ज्यादा वाले का कैसे रहा है, उसका मतलब होता है कायम बिज़ात, बजाते खुद बहुत ज्यादा कायम होने वाला, हमेशा रहने वाला, बहुत ज्यादा इस्लाह उमूर करने वाली हस्ती को अल कय्यूम कहा जाता है। दीगर अल्लाह ताला की जात वो कायम बिज़ात है, दीगर मखलूकात के बरखिलाफ खुद कायम है, उसको किसी ने सहारा नहीं दिया, हम अल्लाह के सहारे के बगैर जिंदा नहीं रह सकते, अल्लाह के सहारे के बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते, हमारी जिंदगी मोहताज है अल्लाह के सहारे की। अल्लाह हमें पानी दे तो हम जिंदा रह सकते हैं, अल्लाह हमें खाना दे तो हम जिंदा रह सकते हैं, अल्लाह हमें ऑक्सीजन दे तो हम जिंदा रह सकते हैं, और सख्त सर्दी हो, सर्दी से बचाने के लिए घर की चार दीवारी और गर्म कपड़े अगर मैसर आए तो ठीक है, नहीं वरना बर्फीले इलाके में अगर हमारे जिस्म पे कपड़े ना हो तो चंद मिनटों में हमारा खून जम जाएगा और हम खत्म हो जाएंगे। तो जिंदगी के असबाब अगर वो मुहैया करें तो उसके सहारे के बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते, तो उसको किसी के सहारे की जरूरत नहीं, वो असमद है, बेनियाज है, सारी मखलूक उसकी मोहताज है, जरूरतमंद है, वो किसी के सहारे का जरूरतमंद नहीं है। बाकी सारी मखलूक कायम होने के अल्लाह के सहारे की मरहूनी मिन्नत है, कायम होने का मतलब यह है कि वो मुसलसल अपनी मखलूक की निगरानी कर रहा है, उनकी हिफाजत कर रहा है, उनकी परवरिश कर रहा है, उनकी परवरिश के इंतजाम में लगा हुआ, उससे इस मुसलसल निगरानी परवरिश और तरबियत के बावजूद वो कभी थकता नहीं, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम, वो बुलंद और अज़ीम, बुलंद बरतर अज़ीम हस्ती है कि आसमान और जमीन की सारी मखलूकात की सारे जरूरतों को पूरा करने के बावजूद कभी थकान नहीं होती, न उठता है न सोता है न गफलत का वो शिकार होता। अच्छा, अल्लाह ताला का ये क़याम कोई आरजी चीज नहीं है, मिसाल के तौर पर हमारा वजूद दुनिया में पहले नहीं था, बाद में हमारा वजूद अल्लाह ने वजूद बख्शा, हम दुनिया में आए और हम दुनिया में हमेशा हमेशा नहीं रह सकते, हमारा वजूद आरजी है, लेकिन अल्लाह का वजूद और उसकी हयात दाइमी है, सरमदी है, अबदी है और कभी खत्म होने वाली नहीं। अल्लाह का वजूद मिसाल के तौर पर एक दरख्त अपनी जवानी में तो जमीन पर कायम और दायम खड़ा रह सकता है, लेकिन एक मुद्दत के बाद जब उसकी जिंदगी खत्म हो जाती है तो वो जमीन बोस हो जाता है। एक पौधा उगता है, जवान होता है, फिर वो फूल लगते हैं, फल आते हैं, उसके बाद जब फसल की कटाई होती है तो क्या होता है, वो खत्म हो जाता है। अल्लाह क़याम के आरजी होने से भी पाक, अल्लाह की जात
कुरान मजीद में और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस में बहुत सारे दलाइल हैं। प्यारे नबी की एक हदीस सही बुखारी में है, एक दुआ है, उस दुआ का आखिरी जुमला है, अंतल हय्यु लजी ला तमूत वल जिन्न वल इंस यमूतून। एक लंबी दुआ है, اللهم لك اسلمت وبك امنت وعليك توكلت واليك انبت وبك خاصمت। अल्लाह के नबी तहज्जुद में ये दुआ पढ़ा करते थे, اللهم اعوذ بعزتك لا اله الا انت تضلني। अल्लाह तेरी इज्जत की कसम, तेरी इज्जत की मैं पनाह लेता, तेरी इज्जत की सिफत सिफत इज्जत के जरिए मैं तेरे पनाह में आता हूँ, तेरे सिवा कोई माबूद पर हक नहीं है, तू मुझे गुमराह मत करना, तू ही जिंदे जावीद हस्ती है, तू कभी मरता नहीं है। इंसान और जिन्नात मरते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से रात में इस अंदाज से दुआ किया करते थे। तो मालूम यह हुआ कि अल्लाह के जो हस्ती है वो जिंदे जावीद हस्ती है, तो और अल्लाह की हर सिफत सिफत कमाल है, अल्लाह की हर सिफत सिफत कमाल है, और अल्लाह ताला की इस सिफत में कमाल दो पहलुओं से बड़ा नुमाया और वाज़े तौर पर हमें हमारे सामने उभर के आता है। उस ज़ात आली सिफात की जो जिंदगी है, मुबारक हयात है, उसको मुकद्दस वजूद है, हर हैसियत से कामिल और मुकम्मल वजूद है, कहीं भी किसी भी इस वजूद में नक्स कमी कोताही आयब नहीं, उसके हयात मुकद्दस हर एतबार से कामिल और मुकम्मल हयात है उसका। लेकिन दो हैसियतों से नुमाया तौर पर उसकी हयात हमें कामिल दिखाई देती है, एक आदम और वजूद के एतबार से। मिसाल के तौर पर हल अता अल इंसान हैन मिन अदार लम यकुन शैअ मذكूरा, फरिश्तों का वजूद पहले था, जिन्नात का वजूद इस जमीन पर पहले था, इंसानों का वजूद नहीं था। जब इंसानों का वजूद इस जमीन पर हुआ तो उससे पहले कौन थे? जिन्नात, और जिन्नात इस जमीन पर रहते थे, शयातीन इस जमीन पर रहते थे, अल्लाह ने हमको समंदरों की तरफ भगा दिया और इंसानों को उनका यहाँ नायब बना दिया जमीन पर। तो बेहतर इंसान का वजूद नहीं था, आदम से उसको वजूद में लाया गया, फिर उसका जिस्मानी वजूद खत्म हो जाएगा, रूहानी वजूद तो बाकी रहेगा, जिसम से रूह निकाली जाएगी, लेकिन इस एतबार से भी अल्लाह ताला का वजूद इंतहाई कामिल वजूद, आदम से उसको वजूद नहीं मिला, किसी और जहत से या सिंस से उसकी जिंदगी उसको जिंदगी नहीं मिली, उसकी जिंदगी उसकी हयात मुबारक अपनी अपनी जिंदगी है, उसको किसी और पहलू से नहीं। अच्छा, वो आदम से वजूद में नहीं आया, पहले नहीं था बाद में आया, तो वो इसीलिए कुरान मजीद की एक सूरत है सूरत अल हदीद, उसमें अल्लाह ने फरमाया हुवल अव्वल वल आखिर वज़ाहिर वल बातिन, वही अव्वल है सबसे पहले हमेशा से, वही उसने आगाज और इंतहा से पाक हस्ती, सबसे पहले वही है, उसकी ये इब्तिदा कब से हुई कोई नहीं जानता सिवाय उसके, और सबसे आखिर में सारी कायनात कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका जुल जलाल वल इकराम, सारी कायनात फना भी हो जाएगी तो सिर्फ और सिर्फ कौन बाकी रहेगा? अल्लाह अल हय्यु अल क़य्यूम। तो सबसे अव्वल वही है, उससे पहले कोई चीज नहीं थी, वही सबका खालिक है, वही सबका मालिक है, वही सबका राज़िक और मुदब्बिर और मुसर्रिफ भी है, कभी उसको मौत नहीं आएगी, उसकी जो हयात है वो हयात दायमा है, हयात अज़ली है, हयात अबदी है, वो अज़ल से अबद तक रहेगा, उसकी हयात जो उसकी हयात है ज़ाती ज़ाती हयात हयात ज़ाती है, और हकीकी हयात है, आर्ज़ी या फ़ानी हयात नहीं है, किसी और मजदर से किसी और सरचश्मे से उसको जिंदगी नहीं मिली, उसके हयात की कोई इब्तिदा और इंतहा भी नहीं। कमाल और नस के एतबार से अगर देखें उसकी हयात हर हैसियत से कामिल और मुकम्मल हयात, उसकी हयात हर तरह की सिफात कमाल से मुतसिफ, यानी उसमें किसी किस्म का कोई आयब नहीं है, कोई नस नहीं है, उसको जवाल मौत और फना भी लायक नहीं होगा, क्योंकि वही अल अव्वल है, वही अल आखिर भी है, उसकी जिंदगी की जो इब्तिदा और इंतहा और आगाज और अंजाम के हिसाब से भी बिल्कुल पाक और हदरजा मुबर्रा जिंदगी है। एक मिसाल से चंद मिसालों से समझने की कोशिश करते हैं और बात को एक दो मिनट में खत्म कर देते हैं। वो तवक्कल अल हय्यु अल्लज़ी ला यमूत, अल्लाह ताला
का इल्म कामिल इल्म, उसकी कुदरत कामिल कुदरत, उसकी बसारत और समात भी कामिल इल्म है। किसी किस्म का इन तमाम अल्लाह की सिफात में नस नहीं है। अल्लाह की जितनी सिफात हैं, जाती सिफात हो या फैली सिफात, जितनी किस्म के नौत हैं कामिल और मुकम्मल हैं। इसीलिए अल्लाह ने कुरान में फरमाया وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ, उस जिंदा जावेद हस्ती पर हमेशा अपना तवक्कुल और भरोसा करें जिसको कभी मौत नहीं है, जो कभी मरता नहीं। जितने लोगों के बारे में लोग ये अकीदा रखते हैं, राम कृष्ण हिंदुओं का अकीदा है कि उनके खुदा हैं या इलाह हैं, लेकिन खुदा अल्लाह को मौत नहीं आती। जब वो मर गए तो खुदाई सिफात उनके अंदर होती तो मर जाते, मौत नहीं आती उनको। तो मालूम यह हुआ कि उनको मौत आई है तो खुदा नहीं थे, लोगों ने उनको अपना खुदा समझ लिया। तो अल्लाह की जात इब्तिदा और इंतहा से पाक है, ला अफना वला युबीद, कभी अल्लाह की जात को फना नहीं है, उसका वजूद दायमी है, अबदी है, सरमदी है, जवाल भी नहीं है, फना भी नहीं है उसके वजूद को। वो जो चाहता है वही होता है दुनिया के अंदर। अल्लाह ताला मुझे और आपको अल्लाह के नामों को समझने की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।